के पास एक तोता है और इंडिया वालों के पास भी एक तोता है। पाकिस्तान वाले अपने तोते को अपने झंडे के रंग में रंग देते हैं और इंडिया वालों ने भी अपने तोते को अपने झंडे के रंग में रंग देते हैं। फिर उनमें लड़ाई होने लगती है कि हमारा तोता तेज है, तो इंडिया वाले कहते हैं हमारा तोता तेज है। तो यहीं देखने के लिए उनकी रेस लगाई जाती है। बहुत देर रेस चलने के बाद भी कोई भी नहीं जीता, तो दोनों तोते आपस में लड़ने लगते हैं। तो अब इसका फैसला वोटिंग से किया जाएगा। तो पाकिस्तान वाले कमेंट करेंगे और इंडिया वाले लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। देखते हैं कौन किसका बाप है।